थंडा काश छाड़ुनी एवं बीती जाउछि 10 दिन 15 दिन थरे धरले सहजरे छाड़ुनी थंडा काश ज्वर 2 रु 3 सप्ताह जाए काश कफ लगी रहुछि लोकमाने भीषण कष्ट पाउछंती हॉस्पिटल रे भिड़ बढ़ुछि औषध भी विशेष काम करूनी किंतु काहेकि पुणी मातिलेनी कि किछि नुआ भूताणु ए प्रश्न आपणक भितरे अछि जेतेबेले घरे घरे एबे थंडा काश ज्वर ज्वर कमुछि थंडा भी छाड़ुछि हेले काश किंतु छाड़ुनी 2 रु 3 सप्ताह पर्यंत खूँ खाँ लगी रोचे पाग बदलिले थंडा काश ज्वर ये साधारण कथा हेले समस्त मुहरे एबे से गोटे कथा एते सहजरे थंडा छाड़ुनी काश छाड़ुनी तंटी दरज लंबा समय धरिकी रोचे औषध खाइले थंडा कमी जाउछि हेले नाके दम कर सारलाणी ए लहरिया काश छोट पिलांक ठारू वयस्क समस्त नयांत टिके कथा हेले थंडा रोची 2-3 सप्ताह पर्यंत लगी रोची टिके कथा हेले काश होउछि एवं निद हजि जाउछि अध राति उठिकी आपण काशुछंती अल्प कफ पड़ुछि सुखिला काश भी होउछि औषध कफ सिरप किछि भी काम करूनी लोके फुसफुस संक्रमण छाती रोग आशंका करुछंती आ भयभीत होउछंती सेपटे हॉस्पिटल ओपीडी रे भी थंडा काश रोगी संख्या बढ़ुछि बोतल बोतल कफ सिरप खाइले भी ये थंडा काश छाड़ुनी आ थंडा परिवेश थंडा पानी लोक दूरी रहिबा पई डाक्टर भी परामर्श दउछंती शुणंतु रोगी आ डाक्टर प्रतिक्रिया जिते थर आम औषध खाइला से कमुने थंडा सब बेड़े बेड़े होची ए सप्ताह है कि थंडाटा से रोगटा चारिया समस्त 90% लोक थंडा रुए तो खासटा कमुने जमा हो गला 15 दिन तो से मेडिसिन नवाक ये आसती मोर है 8-10 दिन जे छाड़ू नहीं जमा कफ जो खासटा हो राति तो शोई होनी डॉक्टर कहला ठीक है प्रतिकार हूँ मेन हूँ ठंडा जिनस को अवॉइड करिवो एसी को अवॉइड करिवो कोल्ड ड्रिंक्स अवॉइड करिवो दही खटा सॉस एगुड़ाक अवॉइड करिवो ता छड़ा जार तंटी बथा हूँ आगे हूँ लुण पानी गार्गलिंग एते जिनस को अवॉइड करके आपण केमिति बंचिबे भूताणु संक्रमण होउतबा थंडा काश ज्वर भल हेबाकू प्राय 7 दिन समय लागि बोली भुवनेश्वर एम्स रो डाक्टर कहउचंती एबे भूताणु निजर एंटीजेन बा बाह्य संरचना बदलुथबारु सुस्थ होबाकू अधिक दिन लागुछि एथि पई लोक माने व्यस्त होबा जरूरी नुहे तबे केतेक निर्दिष्ट लक्षण देखिले तुरंत डाक्टरंकर परामर्श नेबा जरूरी सेगुडी कहउछि 3 रु 4 दिन थंडा सहित 102 डिग्री रु अधिक ज्वर रहिबा काशरे अधिक कफ कफरे रक्त पड़िबा धई सई हालिया लागिबा इत्यादि श्वास रोग मधुमेह उच्च रक्तचाप थिले किंबा वयोवृद्ध को थंडा लगिले डाक्टर परामर्श नेबा निहाती जरूरी ये होची किछि जरूरी परिस्थिति जेतेबेले आपण डाक्टर पाखक आसिबे अधिक भावरे सतर्क हेबे आकु नै प्रतिक्रिया शुणु 2 वीक्स 3 वीक्स पर्यंत लोकंकर ज्वर कमी जाउछि किंतु काश कंटिन्यूअस काश लगी रोची सुखिला काश होउछि टिके टिके कफ पड़ुछि से माने राति रे सोइला बेले असुविधा होउछि काश जो निद भांगी जाउछि धीरे धीरे भाइरस तांकर एंटीजेन चेंज करूछंती सेति पई बॉडी धीरे धीरे टिके अधिका समय नउछि तांको अगेंस्ट रे काम करिया पई तांको अगेंस्ट रिकवरी पाइबा पई तो सेति पई ए डिलेटा बा ए डेरीटा होउछि तो एई सब केस रे आपन को डाक्टर को परामर्श नबा उचित। दर्शक बंधु भूताणु तार रंग बदलुछि चेहरा बदलुछि किंतु डाक्टर बिना परामर्श रे आपण एंटीबायोटिक कफ सिरप किंबा अन्य कोनोसी औषध खांतु नाही डाक्टर सहित परामर्श करंतु समय टिके लागिवो धैर्य टिके आपनकु धरिबा पई पड़े।